विश्व आदिवासी दिवस पर झाबुआ विधायक और आदिवासी नेता विक्रांत भूरिया ने शासकीय अवकाश घोषित नहीं करने पर बीजेपी सरकार को चेतावनी दी है। भूरिया ने कहा कि सरकार सुधर जाए वरना भुगतना होगा। देखिए खास रिपोर्ट। मध्य प्रदेश में विश्व आदिवासी दिवस पर सरकारी अवकाश घोषित नहीं किए जाने से सूबे का सियासी पारा काफी चढ़ गया है। आदिवासी युवा नेता और झाबुआ से कांग्रेस विधायक डॉक्टर विक्रांत भूरिया ने बीजेपी को चेतावनी जारी कर दी है। भूरिया ने कहा कि पिछली कांग्रेस ने 9 अगस्त को अवकाश घोषित किया था, लेकिन भाजपा ने सत्ता में आते ही ये अवकाश शून्य घोषित किया। भाजपा सदैव ही आदिवासी समुदाय को वनवासी कहकर अपनी द्वेष भावना को जाहिर करती रही है। मैं भाजपा को चेतावनी देता हूं कि अपनी इस मानसिकता में सुधार करें, अन्यथा परिणाम भुगतने को तैयार रहें। जय जोहार। आज विश्व आदिवासी दिवस की सबको मैं बहुत बहुत शुभकामनाएं देना चाहता हूं और भगवान से प्रार्थना करता हूं कि ये सरकार को भी सद्बुद्धि दे। जिस तरह से आज हमारे आदिवासियों का गर्व का दिन है, वर्ल्ड इंडिजिनस डे है, मतलब मूल निवासियों का दिन, और आज इस सरकार ने वो छुट्टी कैंसिल कर दी जो पहले जब कांग्रेस की सरकार थी जो देती थी। तो ये साबित करता है कि ये हम आदिवासियों को इस धरती का, इस देश के मूल निवासी नहीं मानते। बीजेपी हमेशा से हमें वनवासी कहती आई है, पर हम वनवासी नहीं हैं। हम इस देश के मूल निवासी आदिवासी हैं और आज उनको छुट्टी देना चाहिए। पहले इन लोगों ने आदिवासी आरक्षण में उपवर्गीकरण कर आदिवासियों को बांटने की ये चाल चल रहे हैं और आज आदिवासियों को अस्तित्व को स्वीकार करने से ये मना कर रहे हैं। बीजेपी और सरकार को हम चेतावनी देना चाहते हैं, अगर इसी तरह से आदिवासियों का ये अपमान करते रहेंगे तो सरकार को बहुत जल्दी भुगतना पड़ेगा। गौरतलब है कि कांग्रेस विश्व आदिवासी दिवस पर आदिवासी इलाकों में कार्यक्रम आयोजित कर रही है, लिहाजा कांग्रेस के आदिवासी नेता इसी के बहाने प्रदेश सरकार को निशाने पर ले रहे हैं। ब्यूरो रिपोर्ट, एमपी न्यूज, भोपाल।